हेलो पेरेंट्स, वेलकम टू मॉम्स गुड लाइफ। आज के वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे 10 होम रेमेडीज का जिससे बच्चे का कोल्ड और कफ घर पे ही क्योर हो जाए। सो लेट्स स्टार्ट विद द वीडियो। फर्स्ट पॉइंट ये है कि बच्चे को ब्रेस्ट फीड कराया जाए। ब्रेस्ट फीड से बच्चा हाइड्रेट रहेगा और उससे ड्राइनेस नहीं होगी। सेकेंड टिप ये है कि जब बच्चे को ब्रेस्ट फीड कराया जाए या बच्चे को नॉर्मली टाइम पे जब सुलाया जाए तो उसका हेड एलिवेटेड रहे। नहीं तो क्या होगा, अगर वो उसका सिर नीचे रहेगा तो उसको सांस लेने में, उसका नाक जाम हो जाएगा, उसको सांस लेने में तकलीफ होगी तो और उसका स्लीप भी डिस्टर्ब होगा। सो ट्राई करें कि बच्चे का हेड एलिवेटेड रहे, नहीं तो उसको साइड वेज में सुलाए। थर्ड ये है कि बच्चे के नाक में नेसल ड्रॉप डाल। नेसल ड्रॉप एक नमक और पानी का मिक्सचर होता है जो कोई भी मेडिकल शॉप में मिल जाएगा, तो उसे आप लेकर आए, नहीं तो आप घर पे भी नमक और पानी का घोल बना के उसको ड्रॉप के थ्रू उसके बेबी के नाक में डालें। फोर्थ पॉइंट ये है कि एक नेसल एस्पिरेटर मिलता है मार्केट में जिससे बेबी का नाक का जो म्यूकस है उसको सक आउट करता है, तो वो आप यूज कर सकते हैं, वो भी मार्केट में आराम से मिल जाएगा। फिफ्थ पॉइंट ये है कि घर में आप ट्राई करें ह्यूमिडिफायर ऑन रखने का। ह्यूमिडिफायर से घर का एनवायरनमेंट जो है वो मॉइस्चर रहेगा और बच्चे को सांस लेने में तकलीफ नहीं होगी और बच्चे का नाक भी ड्राई नहीं होगा। सिक्स पॉइंट ये है कि बच्चे को स्टीम दिलाए। अब स्टीम तो नॉर्मली जैसे बड़े लेते हैं वैसे तो हम लोग दिला नहीं सकते, तो आप एक काम कीजिएगा, आप बच्चे को अपने गोद में लेके सामने एक स्टीमर ऑन कर दीजिएगा जिसका स्टीम वो धीरे धीरे इनहेल करे। डायरेक्ट नहीं लाना चाहिए हमें बच्चे के नाक के सामने, बट थोड़ा सा डिस्टेंस में रख के भी उसे वो इनहेल करके उसका नाक खुल जाता है। एक पॉइंट ये है कि बच्चे को लिक्विड फूड ज़्यादा दें, जैसे सूप हो गया हो, चिकन सूप हो या टोमेटो सूप हो, उसमें ब्लैक पेपर थोड़ा ज़्यादा डालें ताकि बच्चे के गले को आराम मिले। बच्चे के लिए गार्लिक और अजवाइन का पाउच बनाएं। गार्लिक और अजवाइन का पाउच बनाने के लिए आप गार्लिक और अजवाइन को रोस्ट करें। रोस्ट इतना भी ज़्यादा नहीं करें कि वो ब्लैकिश हो जाए, लेकिन इतना ज़रूर करें कि उसमें से थोड़ा सा धीमा धीमा स्मेल आए। तो जब वो ठंडा हो जाए तो एक कपड़े में रख के उसका पाउच बना दे और वो पाउच बच्चे के बगल में रख दे, बच्चे के पिलो के सामने या बच्चे जहाँ सोते हैं वहाँ पे। डायरेक्ट उसके नाक के सामने नहीं लाइएगा क्योंकि उसका स्मेल बहुत स्ट्रांग होता है, तो थोड़ा धीरे बगल में रखने से उसके सर्दी और खांसी में उसको आराम मिलेगा। अगर ये सब होम रेमेडी से भी आपको फायदा ना हो तो आप एक और उपाय कर सकते हैं, मस्टर्ड ऑयल वाला उपाय, जिसमें आपको क्या करना है कि एक मस्टर्ड ऑयल को रखना है पैन में, 2-4 गार्लिक रखें और अजवाइन रखें और उसको रोस्ट करें। इतना ज़्यादा भी नहीं रोस्ट करना है कि वो काला पड़ जाए, लेकिन थोड़ा ब्राउनिश हो जाए तब उतना देर तक रोस्ट करें। जब वो ठंडा हो जाए तो छन्नी से उसको छान दे, एक बॉटल में रख ले। जब वो थोड़ा ल्यूक वार्म रहे तो बच्चे की छाती पे, उसका पाम में, पैरों के नीचे में और पीछे में यहाँ पे मले। लेकिन ध्यान रखिए जब ये मलेंगे तो बच्चे को कोई हवा से या ठंडी से कांटेक्ट ना रहने, तो इसका उल्टा असर हो सकता है। ये इसको जब करना है तो आपको घर में फैन एसी सब ऑफ करना पड़ेगा, नहीं तो फिर बच्चे को ये नुकसान पहुंचा सकता है अगर कुछ हवा या ठंडा उसको लगे तो। अगर आप ये रेमेडी सावधानी से कर ले तो इसका फायदा बहुत होता है। तो ये सब था कुछ होम रेमेडीज जो आपके बच्चे को जरूर फायदा करेगा अगर आप नियमित रूप में करें। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा तो प्लीज लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें।